What's going on, guys? Assalamu alaikum, back at it with another video. I hope all of you are doing great. Boys, today we have the Logitech G915 low profile mechanical gaming keyboard to cover. और भी कुछ features हैं तो भाई डाल दें. This, according to me, is peak research and development. This keyboard made all sorts of noises. बहुत शोर शराबा किया था इसने back when it came out कि भाई low profile mechanical keyboard आ गया and how did they manage to sort of make low profile mechanical switches फलाना ढिमकाना. Now it's been quite a while और काफ़ी ज़्यादा और प्लेयर्स भी आ गए, कूलर मास्टर, कॉर्सेयर वगैरह आ गए जो अपने लो प्रोफाइल मैकेनिकल कीबोर्ड्स लेके आ गए. बट लाइक आई सेड इन माय प्रीवियस वीडियो कि भाई लॉजिटेक इज़ लॉजिटेक, तो रिलायबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी और ब्रांड प्रीमियम के हिसाब से लॉजिटेक इज़ जस्ट थम्स अप. तो आई वाज एक्चुअली वेटिंग टू रिव्यू दिस कीबोर्ड फॉर क्वाइट सम टाइम. फाइनली दिन आ गया भाई रिव्यू करने का. अच्छा, मुझे लाइक आई टोल्ड यू गाइस बैक इन माय रेसर हंट्समैन टूर्नामेंट एडिशन वीडियो, आई डू नॉट लाइक फुल साइज कीबोर्ड्स. मुझे पर्सनली लाइक आई जस्ट फाइंड देम इनकन्वीनियंट. मुझे इतने अच्छे नहीं लगते. सिमिलरली मुझे मैकेनिकल स्विचेस जो है, आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ मैकेनिकल स्विचेस. आई लाइक माय कीबोर्ड्स TKL and I like my switches optical mechanical, as in this has traditional low profile mechanical switches. I'm hoping they will last because again Logitech के GL switches आएंगे. This keyboard might just change my opinion about that. Low profile keyboards के बारे में मैं आपको थोड़ा बताता चलूँ. The best way to describe them is आपने अपने लैपटॉप की कीज देखी है ना, वो कितनी embedded और कितनी इस तरह की पतली पतली कीज होती हैं. तो लो प्रोफाइल कीबोर्ड में भी कुछ इसी तरीके का सीन होता है कि जो कीज आएंगी ना वो काफ़ी ज़्यादा स्लिम, पतली, छोटी, जो भी कहना चाहें आप कह लें. और उसका नतीजा ये होता है कि अगर मैकेनिकल कीबोर्ड है तो आपका एक्चुएशन फोर्स वगैरह, एक्चुएशन डिस्टेंस चेंज नहीं होता, बट आपका टोटल ट्रैवल डिस्टेंस जो है ना वो चेंज हो जाता है. तो चूंकि कीज पतली होती हैं तो उनको दबाने में आसानी होती है. ऐसा नहीं है कि अगर आप लो प्रोफाइल कीबोर्ड लेंगे तो वो दे विल एक्ट लाइक लीनियर स्विचेस और समथिंग लाइक दैट. मेरा फर्स्ट लो प्रोफाइल कीबोर्ड वाज द रेजर लाइकोसा मिरर एंड दैट वाज बैक इन 2011. उसमें वो एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड था, नॉर्मल सा, खराब भी हो गया, इट डिडंट लास्ट फॉर अ व्हाइल. और आफ्टर दैट आई सॉर्ट ऑफ फेल इन लव विद लो प्रोफाइल कीबोर्ड्स. दिस इज एन एक्वायर्ड टेस्ट. हर किसी को पसंद नहीं आते, हर किसी को पसंद नहीं आएंगे लो प्रोफाइल कीबोर्ड्स, बट फॉर सम रीजन लाइकोसा मिरर के बाद आई जस्ट कुडंट गेट माय हैंड्स ऑन अ गुड लो प्रोफाइल कीबोर्ड. अब फाइनली 2019 में G915 आया था, यही जो मुझे आज कीबोर्ड रिव्यू करना है. अब काफी ज्यादा ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो भाई देर किस बात की, विदाउट फर्दर एड्यू लेट्स गेट इनटू द रिव्यू. लेट्स स्टार्ट अनबॉक्सिंग इट और देखते हैं भाई अंदर क्या सीन है, क्या सीन है, हाउ डज इट एक्चुअली परफॉर्म. बट बिफोर ऑल ऑफ दैट, आई गॉट दिस Xbox controller recently from Easy PC and I just want to give a big shout out to these guys. Easy PC से मैंने बहुत सामान लिया है. These guys have been very reliable, very consistent. बहुत अच्छा ऑनलाइन स्टोर है. असल में जो मुझे इनकी इस केस में तारीफ करनी है ना भाई, वो ये करनी है कि I got this controller within half an hour. मैंने ऑर्डर प्लेस किया और आधे घंटे में मुझे कंट्रोलर मिला. That is an abnormal amount for a delivery. Like fine, लोगों ने करी होंगी, but for me I've never experienced this much fast delivery, online delivery ever in my life. Like मैंने ऑर्डर प्लेस किया, बंदे ने बोला ऑर्डर कंफर्म, रिसीट आपकी ईमेल पे आई है एंड बड़ा बूम बड़ा बेस, राइडर का फोन आया, सर मैं आ रहा हूँ इतनी देर में, और राइडर लेके आ गया. आप फाइनली आई कैन प्ले ऑल माई प्लेटफॉर्मर्स एंड साइड स्क्रोलिंग गेम्स इन पीस एंड आई कैन एक्सपीरियंस दैट डर्टी एम असिस्ट इन डेस्टिनी 2 एज वेल. तो भाई चलते हैं अब अपनी अनबॉक्सिंग की तरफ और अपने रिव्यू की तरफ. तो भाई ये आ गया हमारा G915 Lightspeed का बॉक्स. एज यू कैन सी उसके ऊपर हमारा कीबोर्ड बना हुआ है, लो प्रोफाइल एस्थेटिक्स एंड एवरीथिंग. यहाँ पे इसके बेसिकली लिखा हुआ है कौन से स्विचेस अवेलेबल हैं, लाइट स्पीड, लाइट सिंक, फलाना टिमकाना, सारे फीचर्स लिखे हुए हैं. दिस कम्स इन 3 स्विचेस, क्लिकी, लीनियर और टैक्टाइल. आई वांटेड द लीनियर वन, सैडली दे वरंट अवेलेबल, तो अगेन मुझे क्लिकी वाले मिले. बट लेट्स सी हाउ दे परफॉर्म. बाकी वही यहाँ पे लॉजिटेक की ब्रांडिंग वगैरह हुई है, मॉडल नंबर लिखा हुआ है और कीबोर्ड का डब्बा भी काफ़ी, एज यू कैन सी इट्स काइंड ऑफ स्लिम टू सॉर्ट ऑफ डिपिक्ट द होल कीबोर्ड इटसेल्फ. कीबोर्ड लो प्रोफाइल स्लिम कीबोर्ड है, तो डब्बा भी वैसा ही है. यहाँ भी इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है एंड दैट्स अबाउट इट. पीछे आपकी टेक स्पेक्स वगैरह लिखी हुई हैं. आ जाए अब भाई इसको अनबॉक्स कर लेते हैं. ओपन्स लाइक दिस. ऊपर इसके एज यू कैन सी देयर इज दिस ब्लैक थिन पेपर काइंड ऑफ कवर. लॉजिटेक लिखा हुआ है, लॉजिटेक का लोगो बना हुआ है, ये हटा लेते हैं हम. एंड देयर इज आवर कीबोर्ड. कीबोर्ड को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं, वील डिस्कस दैट इन अ बिट. डब्बे के अंदर भाई आपको एक ऐसा बॉक्स मिलेगा, इसके अंदर इसकी मैनुअल, स्टिकर्स वगैरह ये सारी चीज़ें आएंगी. उसके अलावा यहाँ आपको अपना लाइट स्पीड का रिसीवर मिल जाएगा बेसिकली. उसके अलावा भाई हमारी माइक्रो USB केबल है यहाँ पे, विच इज़ सैडली ब्रेडेड. आई डू नॉट लाइक ब्रेडेड केबल.
दैट्स अबाउट इट। ये हमारा डब्बा हो गया। चले भाई अब कीबोर्ड थोड़ा इन डेप्थ डिस्कस कर लेते हैं। तो भाई ये आ गया हमारा कीबोर्ड एंड एज यू गाइस कैन सी दिस इज अ फुल साइज्ड कीबोर्ड और डिस्पाइट द फैक्ट दिस इज एक्सट्रीमली पोर्टेबल कन्वीनियंट, दिस ओनली वेज अबाउट 1025 grams. It's very light given it's a full sized keyboard. बाकी this is only 22 mm thin. आप लोग देख रहे हैं कितना पतला कीबोर्ड है, लाइक फुल विक्टोरिया सीक्रेट मॉडल्स वाला सीन चल रहा है यहाँ पे। लुक एट दैट हाउ थिन दैट इज। और उसके साथ साथ इसमें बेसिकली उन्होंने वही जो मैंने आप लोगों को बताया कि लो प्रोफाइल स्विचेस भी लगाए हैं, लो प्रोफाइल कीज के साथ साथ आपके लो प्रोफाइल मैकेनिकल स्विचेस भी हैं। आई एम जस्ट सरप्राइज्ड दैट दे वर एबल टू पुट ऑल ऑफ दिस टुगेदर इनसाइड दिस थिन बॉडी ऑफ अ कीबोर्ड। बाकी लुक्स और फील्स जो हैं दे आर एक्सट्रीमली प्रीमियम, बहुत ही कोई सर्जिकल और टैक्टिकल किस्म का है। इट हैज दैट एल्युमिनियम ब्रश्ड एल्युमिनियम फिनिश ऑन इट और बड़ा वही कोई स्टोन कोल्ड फील आती है इसमें। इट लुक्स वेरी शार्प, लुक्स वेरी एग्रेसिव। बत्तियां ना जलने के बावजूद भी दिस इज लुकिंग वेरी एग्रेसिव और अगर इसको आप बगैर लाइटों के भी जलाएं, बगैर आरजीबी के भी जलाएं तो इट्स गोइंग टू लुक एब्सोल्युटली गुड। द रिफ्लेक्शन दैट यू आर गेटिंग ऑफ द ब्रश्ड एल्युमिनियम सरफेस, आई एम एब्सोल्युटली लविंग दैट। उसके साथ साथ ब्लैक कीज का जो कॉम्बिनेशन है दैट्स जस्ट 10 फॉर मी। यहाँ पे भाई आपकी 5 जो है वो जी कीज आ जाती हैं। दीज आर रीमैपेबल, प्रोग्रामेबल, आप इनको किसी भी फंक्शन पे, गेम्स में, किसी चीज में असाइन कर सकते हैं। उसके ऊपर आपकी M1 to M3 मेमोरी कीज आती हैं। उसके अलावा MR जो है वो आपकी मैक्रो रिकॉर्डिंग की हैगी। बाकी यहाँ पे आपका जो है वायरलेस कनेक्शन आता है, ब्लूटूथ कनेक्शन आता है। येस, दिस कीबोर्ड सपोर्ट्स अ ब्लूटूथ कनेक्शन, सो यू कैन पेयर दिस विद योर फेवरेट लैपटॉप एंड एवरीथिंग इफ यू वांट। लाइक इतना महंगा कीबोर्ड एंड इतना जबरदस्त कीबोर्ड, आई डेफिनेटली सॉर्ट ऑफ हुक इट अप विद माय लैपटॉप इफ आई एवर वांट टू। यहाँ पे आपकी विंडोज की जो डिसेबल करने वाली फंक्शन की है वो है। उसके अलावा यहाँ पे जो है वो आपकी ब्राइटनेस एडजस्ट करने वाली की हैगी। बाकी यहाँ पे 2 इंडिकेटर्स हैं जो आपके कैप्स लॉक और बैटरी इंडिकेटर्स हैं। यहाँ पे लाइट स्पीड का एक लोगो आ गया। उसके अलावा यहाँ आपकी डेडिकेटेड मल्टीमीडिया कीज हैं। उसके साथ साथ आपका एक वॉल्यूम व्हील भी है विच इज अगेन अ वेरी प्लस पॉइंट फॉर मी। और उसके ऊपर वो थोड़ी लाइने शाइने टाइप टेक्सचर बना हुआ है। इट काइंड ऑफ फील्स गुड, वो एक स्लिपरी फील नहीं आती। बाकी ये कि इसके ऊपर की जो कीज हैं भाई वो रबर की हैंगी। ये जो आपको सारी M1 to MR रहेंगी, बाकी ये सारी 4 कीज जो मैंने आपको दिखाई। उसके अलावा मल्टीमीडिया कीज जो है वो सारी रबराइज कीज हैंगी। रिस्पॉन्स टाइम इसका भाई लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी के साथ 1 ms है। डजंट मैटर इफ यू आर यूजिंग इट वायर्ड और वायरलेस, दिस इज गोइंग टू परफॉर्म एक्सेप्शनली वेल। इसमें लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी इनकी जो इनके दूसरे भी पेरिफेरल्स पे आई है और आपको एट टाइम्स फील भी नहीं होगा एट टाइम्स के आपको कभी भी फील नहीं होगा जब आप इसको वायरलेस मोड में भी इस्तेमाल कर रहे होंगे कि भाई आप एक वायरलेस कीबोर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ वायरलेस कीबोर्ड्स टू बी फेयरली ऑनेस्ट। उसकी वजह ये है यार कि हर चीज वायरलेस आ रही है और एट टाइम्स जब सब चीजों की एक साथ बैटरी डाउन होती है ना तो आपकी फटे आती है बीच गेम के दौरान, बीच मैच के दौरान। अब तेरी खैर इसकी बैटरी डाउन हो गई, अब तो कीबोर्ड की भी बैटरी डाउन हो गई। खैर भाई बैटरी की बात आई तो दिस बोस्ट अबाउट लॉजिटेक के क्लेम करता है कि भाई विद द लाइट्स टर्न ऑन एट फुल ब्राइटनेस दिस थिंग कैन गो अप टू 30 hours व्हिच अकॉर्डिंग टू मी इज अ वेरी फॉर्मिडेबल एंड डिसेंट अप टाइम फॉर अ वायरलेस कीबोर्ड। बाकी मैंने आपको बताया कि इसमें लॉजिटेक के लो प्रोफाइल GL स्विचेस लगे हुए हैं। 3 वेरिएंट्स इसमें आते हैं। मेरे पास क्लिकी वर्जन है, साउंड टेस्ट में भी आपको करके दिखा दूंगा। इसका जो एक्चुएशन डिस्टेंस हैगा दैट्स 1.5 millimeter, देन अगेन इट्स मोर देन द लीनियर ऑप्टिकल स्विचेस दैट आई कवर्ड ऑन माय रेजर हंट्समैन टूर्नामेंट एडिशन। तो जस्ट बिकॉज लाइक आई सेड इन द स्टार्टिंग के सिंस देयर लो प्रोफाइल कीज एंड लो प्रोफाइल स्विचेस इट डज नॉट मीन कि उनकी एक्चुएशन फोर्स या डिस्टेंस जो है वो चेंज हो जाएगा। हाँ वो अलग बात है कि इसका जो टोटल ट्रेवल डिस्टेंस है वो एक्चुअली काफी कम है। इट्स ओनली 2.7 millimeter विच इज वेरी शॉर्ट। मोस्टली जो आपकी नॉर्मल कीज और नॉर्मल स्विचेस होते हैं उसमें एट टाइम्स 4 mm से भी ऊपर जो है आपका ट्रेवल डिस्टेंस चला जाता है। अब भाई इसकी थोड़ी RGB डिस्कस कर लेते हैं। RGB इसकी बहुत जबरदस्त है। देयर इज प्लेंटी ऑफ इफेक्ट्स यू कैन चूज फ्रॉम GF सॉफ्टवेयर में। देयर इज लाइक अ टन ऑफ कॉम्बिनेशंस यू कैन वर्क अराउंड विद, यू कैन प्ले अराउंड विद। RGB इसकी ब्रश्ड एल्युमिनियम सरफेस पे शाइन भी बहुत सही तरीके से करती है। इट जस्ट फील्स गुड। बट लाइक आई सेड अगर मैं इस कीबोर्ड को इसकी लाइट्स और RGB बंद करके भी चलाऊं सो आई विल एब्सोल्युटली नॉट फील बैड अबाउट इट कि मेरे पास इतना महंगा RGB कीबोर्ड है और मैं उसकी RGB इस्तेमाल नहीं कर रहा। ऑन इट्स ओन इट जस्ट लुक्स गुड। कीबोर्ड के ऊपर आपको आपका पावर बटन मिलेगा। यहाँ पे इसकी जो है वो माइक्रो USB स्लॉट मिलेगी। कीबोर्ड के पीछे आपको 6 जोन्स में रबर पैडिंग मिलेगी टू प्रोवाइड दैट एक्स्ट्रा ग्रिप। लॉजिटेक की ब्रांडिंग लेबलिंग वगैरह मिलेगी। उसके अलावा यहाँ पे आपके 2 कीबोर्ड के पाँव मिलेंगे आपको जो कि 4 डिग्री और 8 डिग्री पे खुल जाते हैं। अगेन दैट वर्सेटिलिटी ऑप्शन विच इज एक्चुअली गुड। अच्छा जी अब थोड़ा हम साउंड टेस्ट कर लेते हैं इसका।
So boys, what do I think of the Logitech G915 Lightspeed low profile mechanical keyboard? Yeah, in all honesty, this is a very premium keyboard, and it's not just the price tag that is premium. The build quality of this keyboard बहुत solid build quality है. It does not feel weak या feel cheap. One would expect कि यार इतना पतला कीबोर्ड है तो थोड़ा कमजोर हल्का फुल्का होगा, बट दैट इज नॉट द केस. बहुत अच्छी, बहुत सॉलिड रिजिड इसकी बिल्ड है. द ब्रश्ड एल्युमिनियम सरफेस feels very premium. उसके अलावा ये कि बैटरी लाइफ बहुत अच्छी है. 30 hours is a very good time for a wireless keyboard. It supports Bluetooth connectivity, तो that is a very big plus point for me. बाकी ये कि आपकी G keys, macro keys, you have your multimedia dedicated keys, फलाना डिमकाना. अच्छा, लो प्रोफाइल कीज का यार, जैसे कि मैंने शुरू में भी आपको बताया, that is an acquired taste. हर किसी को पसंद यार किसी को समझ नहीं आती लो प्रोफाइल कीज या लो प्रोफाइल कीबोर्ड. अब भाई इसके थोड़े जो नेगेटिव्स हैं उनकी बात कर लेते हैं. सबसे पहली बात तो ये कि यार ये मतलब क्या सीन है ये ऊपर रबराइज कीज का. इतना प्रीमियम कीबोर्ड, इतना महंगा कीबोर्ड, एवरीथिंग अबाउट दिस कीबोर्ड जस्ट स्क्रीम्स प्रीमियम. और ऊपर ये रबराइज पर की वो जैसे गोलियां होती है ना, वो बना के लगा दी हैं दोस काइंड ऑफ कीज. दीज डू नॉट गो वेल विद द एंटायर बिल्ड, विद द एंटायर एस्थेटिक्स ऑफ द कीबोर्ड. दीज डू नॉट फील प्रीमियम, दे फील चीप. और इसमें एक बड़ी अजीब सी फील आती है. इट गेट्स अ वेरी चीप फील टू बी फेयरली ऑनेस्ट. सेकेंडली, जैसे मैंने आपको लो प्रोफाइल कीज का बताया, हो सकता है वो भी कुछ लोगों के लिए नेगेटिव हो. थर्ड यार, द प्राइस पॉइंट. अब लोग बोलेंगे यार आप प्राइस बताते नहीं. यार प्राइसेस आर अवेलेबल थ्रू आउट द इंटरनेट. लोकल प्राइसेस आर अवेलेबल थ्रू आउट द इंटरनेट. इजीली चेक इट आउट ऑन एनी वेल नोन मेन स्ट्रीम वेबसाइट. दिस कीबोर्ड इज जस्ट थ्रू द रूफ व्हेन इट कम्स टू प्राइस. आई गेट इट, Logitech है, it's a premium brand, it's a very well known brand for their quality, durability and everything, but then again I think the price point is way above the accepted range. यार एक तो वही हिसाब है ना कि लोकली जो चीजें मिलती हैं उसमें आधे से ज्यादा जगहों पे टैक्स, ड्यूटीज, फलाना ढिमकाना लगा के पता नहीं कहाँ पहुंची हुई होती हैं. फिर ऐसे आइटम्स पे कोई सेल भी नहीं लगती. ये 2019 का कीबोर्ड है, स्टिल सेलिंग फॉर अ स्काई रॉकेटिंग प्राइस, जैसे कोई मतलब अभी रिलीज हुआ है. इंटरनेशनली दिस कीबोर्ड नॉर्मली इस पे सेल्स भी लगी हैं और इस तरह की चीजें भी हुई हैं, प्रमोशन ऑफर्स भी आई हैं, बिकॉज इसका TKL वर्जन फलाना ढिमकाना आ गया. आई एम प्रीटी श्योर Logitech इज वर्किंग ऑन समथिंग नेक्स्ट टू इट कि भाई अब इस कीबोर्ड का चलो सारा चल गया, अब इसके बाद क्या निकालना है. बट अभी हमारे यहाँ लोकली दिस इज स्टिल बीइंग सोल्ड एट अ वेरी प्रीमियम, वेरी हाई प्राइस. तो द प्राइस इज नॉट जस्टिफाइड एट ऑल. I'd say it's a very expensive keyboard. Like I said, the benefits are there. It's Logitech, I get it, but then again price is way too high. तो भाई ये हो गई आज की वीडियो. I hope you guys liked it. If you did, please subscribe to the channel, like the video, and I'll see you guys next time. Allah Hafiz.